que de decisão de vir para o Senhor. Good morning, everybody. I registered Ambasati Bora, going to start today's program. Wishing you all an advance happy year 2018 and a very colorful Merry Christmas. Respected guests and all the participants, today we are extremely happy and honored to have great photographer of India, Sir Sikri Joshi, here today amongst us. We welcome Joshi sir in Guwahati and Northeast as a whole. We like to thank all our eminent guests for today. Sri Vikasaka Professor, Sri Vitanji Chaudhary Sir, Sri Vinay Videka, and Mr. Judas F. Hukwan. But most importantly, we also thank all you participants whose participation in these events can be successful. Now, I get to request Ratanji Chaudhary sir to come and give us a glimpse of Sri Sikri Joshi sir. Please come, sir. Good morning to all. Sikri Joshi sir is a woman is a writing to be all known. His name is Shivnarayan Joshi. But he is called Sapali Samaj Sikri Joshi sir. So I was lucky enough to attend his one first time. I attended his one workshop at Dasal in March 2007. That time I came to know him very closely. Previously I know him very well. He is a retired professor of philosophy from Jodhpur University. He started his photography interest since 1964. So, beyond this, I know him very closely during my workshop. He is so divine soul. So, love photography and especially his interest on especially on desert photography. So, I myself and my friend Kodu, we all know him. So, decided to go attend one workshop under the guide of that is their summit. So, we attended. That time we took some photographs from desert photography. So far, my knowledge was nobody has captured such desert photograph from our Northeastern region as of yet. So I request to all at least once to go in desert with him and to take some pictorial photographs. And in the world, so far in the world, he became famous to go in desert for pictorial photographs. This concept, particularly, he has brought in the world. How to took the photograph in the desert? Initially, if you go with family members, like just with a camera, we will not catch such beautiful pictures. We have to plan it. And this plan, he has grown, particularly this man has grown, how to draw a picture in desert. He loves so much desert, you can't believe that. So, this is Chinnarayan Joshi, and he has been awarded many international, more than 200 awards he has received on desert photography, Mata Victoria photography. Around the world, technical, photo, all these things. So he started with that black and white camera, analog camera, now this generation has come to now, digital SLR. So we will be benefited how he changes the way of style, pictorial, photograph, all these things, lines and shades, all these things. I think we will be much benefited with it. So far I came to know from my last workshop, that was my first FIP workshop. So I have been benefited personally. So any photography workshop, I do personally, this will help us a lot. Any photography workshop. So I always request everybody who's photography lovers to attend any workshop, Nikon, Canon, any other kind of workshop, it will benefit us. So please, I will not tell much thing. Because already we all know him, he is an international beautiful person. So, thank you, and we will enjoy it.
Thank you very much, Suresh sir, for the beautiful words. Now I will request Sheikh Abdul Nadim to come and felicitate Joshi sir, who is a Assamese Sarang and Gamasar. I like to request someone to help Nadim, please. Thank you. Now I'd like to request Nadim again to felicitate Bidyasagar Rao sir. Now I have to request in India to felicitate Ratan Deshpande sir. I like to request in India to welcome Binoy B. Gogoi. I like to request in India to welcome Nivras A. Fukonas. Now I'd like to request Sagar Guru sir to say a few words. Yeah, please. Please, sir. Thank you very much for your beautiful words, Sagar Guru sir. Now the time has come to welcome Sri Joshi sir and share his experience with us. यहाँ
जो महिलाएं हैं जिसे हम कहते हैं वुमन पावर, वो रियल वुमन पावर वो यहाँ देखने को मिली मणिपुर में। वाकई सारा काम खुद मैनेज करती है और इतना बढ़िया ढंग से मैनेज करती है और वो इतनी फ्रेंडली है, सबसे बड़ी बात वेरी फ्रेंडली, वेरी वार्म, बहुत अच्छी। ये फोटोग्राफी ही है जो हमको अलग अलग रूपों से जोड़ती है। मैं जो कुछ भी कहूंगा वो अपने दिल की बात करूंगा, जो मैं महसूस करता हूं मैं वही कहूंगा। बनाओ मुझे आते भी नहीं, मैं जैसा हूं वैसा ही रहना पसंद करता हूं, आप करता हूं और वही मैं बात करूं। मैं फिलोसफी का टीचर, ज्यादा नहीं बोलूंगा, मैं 10 मिनट से ज्यादा हो तो मुझे पे देना कहेंगे क्योंकि ये बताना ज्यादा जरूरी है। फिलोसफी का मैं टीचर रहा, फिलोसफी ने मुझे बताया व्हाट इज ह्यूमैनिटी, मानवता क्या है, थ्योरी दे दी मुझे। और मैं सच कह रहा हूं, फोटोग्राफी ने मुझे ये बताया हाउ टू बिकम ए ह्यूमन बींग, हम ह्यूमन बींग कैसे बने ये मुझे फोटोग्राफी ने सिखाया। और दैट इज पर्टिकुलरली ए स्ट्रीट फोटोग्राफी, पीपल फोटोग्राफी, उसने मुझे ये बताया। जब हम पीपल फोटोग्राफी करते हैं इंटरेक्शन करना होता है, अगर आप इंटरेक्शन नहीं करते हैं, आप उनसे बातचीत नहीं करते हैं, आप एम्पैथी नहीं रखते हैं, नॉट सिंपैथी, एम्पैथी, आप वो महसूस नहीं करते जो वो खुद महसूस कर रहे हैं, आप उनका स्ट्रगल उसको अप्रिशिएट नहीं कर पाते, आप उनके सोरो, आप उनका जॉय उनको आप खुद फील नहीं कर सकते, यू कैन नॉट बी एबल फोटोग्राफर, आप कभी अच्छे फोटोग्राफर नहीं हो सकते। तो लोगों से जितना मैं जुड़ता गया मुझे आनंद आता गया और मैं अपने आप को संवारता गया, अपने आप को मैं इंप्रूव करता गया। मुझसे हम सब मर्जी के पुतले हैं, परफेक्ट है नहीं, कुछ अच्छाया है कुछ बुराया है कुछ निर्बलताएं हैं। ये फोटोग्राफी बताती है कि हम कैसे अपने आप को इम्प्रूव करते रहेंगे। मैं दो बातें और कहूंगा, हम जब कुछ फोटोग्राफी करते हैं तो हमें कुछ मर्यादाओं का ख्याल रखना चाहिए। और वो मर्यादा ये सबसे पहले कि वी मस्ट रेस्पेक्ट द पीपल वी आर टेकिंग फोटोग्राफ। हम जिनका फोटोग्राफ ले रहे हैं, जिनकी हम जिनका छायांकन कर रहे हैं, उनको हमें रेस्पेक्ट देना चाहिए। वो यदि नो कहते हैं तब शाम की ही बात है, कैमरा लेके निकल गया था हम को स्ट्रीट पर, एक बहुत सुंदर महिला, मुस्लिम महिला थी, बहुत सुंदर औरत थी और इतना ही सुंदर उसका बच्चा उसके गोद में था, उसको देखते मेरा मन मचल उठा ये फोटो तो लेनी है, क्या करें। फिर मैंने उससे थोड़ा डिस्टेंस था, मैंने पूछा, उन्होंने भी बहुत इज्जत से किया। और कि मेरा मन बहुत हो रहा था कि मैं वो फोटो लूं, तो अगर कहीं से नो होता है वी मस्ट रेस्पेक्ट द नो इन एवरी रेस्पेक्ट, नॉट ओनली इन फोटोग्राफी बट इन एवरी रेस्पेक्ट वी मस्ट रेस्पेक्ट द नो, उसको हमें ये एक तो ये पहली मर्यादा। दूसरी मर्यादा जो है वह है
मिसयूज कर भी नहीं करना चाहिए. मिसयूज कई तरीके से होता है. एक मिसयूज होता है कि आप अपने फायदे के लिए, आपको बहुत बड़ा फायदा हो रहा है, आपको अवार्ड मिल रहा है, आपका भी पब्लिश हो रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है, और उसके नाते आप ऐसा फोटो उसमें दे देते हैं जिससे वो जो पर्सन है, पर्टिकुलरली जो फीमेल है, वो उसका डिफेमेशन होने की संभावना. आप परवाह नहीं करते और आपने चलो फोटो ले लिया, तो वो उसका इस तरह से मिसयूज अपने फायदे के लिए करते हैं. वो मैं उसको कहूंगा बहुत बड़ा सिन. दूसरी मर्यादा ये मिसयूज कभी नहीं. आप करते हैं तो आपसे, भाई बहुत स्पष्ट शब्दों में कहूंगा, आपसे निकृष्ट कोई कलाकार अगर ऐसा मिसयूज है, आप अपने आप को. दूसरा मिसयूज है, आजकल फोटोशॉप का बहुत चलन है. फोटोशॉप में आप उसका कुछ भी कर लेते हैं, किस वैसे करते हैं पता नहीं चलता. तो जो मूल ओरिजिनल फ्रेम में नहीं है, ओपन सेक्शन में आप करते हैं तो ठीक है, पर जहां ये अलाउ नहीं है, फोटो जर्नलिज्म है, स्ट्रीट फोटोग्राफी या और आपका फोटोग्राफ और कहीं है, वहां आप जो ओरिजिनल में नहीं है आप उसमें डाल देते हैं, ये भी आपकी आर्ट का मिसयूज है. आप केवल बात अपने फायदे के लिए करते हैं, ये भी कोई समय था. दो मिनट और बात करूंगा उसके बाद. तो समय था 1963 में फोटोग्राफी ब्लैक एंड व्हाइट से शुरुआत की. फिर तुरंत कुछ समय बाद में पहले ट्रांसपेरेंसी में यूज कर रहे थे. तो जो कुछ करना होता था मुझे पहले ट्रांसपेरेंसी में वो कैमरे में ही करना होता. उस समय में कैमरा एक टूल था. क्या था? एक टूल, एक साधन. बाकी जो कुछ, यानी हम एक बार कैमरा ले लिया, उस कैमरा को चेंज करने का हम नहीं सोचते थे. ठीक है, लेंस जरूर देखते थे, बाकी कैमरा वही हमारे साथ. और जो कुछ हमें करना है, हमारा सोच, हमारा अपना खुद का जो जो भी हमारा ज्ञान है, वो उससे हम करते थे. कैमरा केवल मतलब टूल था. कैमरा का काम ओनली 30% था. 70% मैं तो 30% भी नहीं, उससे भी बाकी सारा काम उसका था, कैमरे के पीछे वाले आज भी करते. आजकल अब क्या हो रहा है, आप बैठे हैं जो यंग लोग हैं और जो वो 70%, मैं तो ये कहूंगा कि 90% जो है वो मशीन कर रही है, 10% आदमी कर रही है. कैमरे में बहुत सारी सहूलियत है, बहुत सारे ऑप्शन है. आपने सारा सब कुछ कर लिया, फिर उसके बाद में आपका फोटोशॉप आ गया. तो आपका खुद का ज्ञान, तो आपने कैमरा ले लिया, आपने 100-200 फोटो लिया, एक दो गलती से कोई अच्छा मिल गया, वो फोटो आपने कहीं भेजा, उसका बार मिल गया, आपका दिमाग खराब हो गया, आपको लगा मैं तो ज्ञानी हो गया. अब जब ये हो जाता कि मैं जानने लग गया, वो सबसे खतरनाक स्थिति होती है. अब उसको कुछ हो तो भी वो नहीं मानेगा. ज्ञान जरूरी है, ज्ञान जरूरी है, जानिए. फोटोग्राफी के रूल्स हैं, नियम हैं, कला के नियम हैं. कला जो है पेंटिंग है वो पुरानी है, फोटोग्राफी पार्ट. तो पेंटिंग के नियम है वो लगभग